कर रहे हैं, कृपया करके रास्ता को साफ कर दीजिए। रास्ता को एकदम छोड़ रहे हैं। जगदम्बिकापाल जिंदाबाद, जगदम्बिकापाल जिंदाबाद, भारतीय मालवनम प्रतीक्षा की जिंदाबाद। इधर बना तो रहो यार, क्या बना रहा है तू? भारतीय पार्टी जिंदाबाद, माननीय राष्ट्र महामंत्री जिंदाबाद, जिंदाबाद, माननीय राष्ट्र महामंत्री श्री अरुण कुमार पासवान जी जिंदाबाद, माननीय सांसद श्री जगदम्बिकापाल जी जिंदाबाद, माननीय सांसद जिंदाबाद, सांसद महोदय जिंदाबाद। लोग कहता है और ये हकीकत है कि इसका कोई नहीं, उसका जगदम्बिकापाल यही जगदम्बिकापाल है। मेरे लोग, मेरे भाई, हिंदुस्तान में कोई ऐसा काम नहीं है जटिल से जटिल समस्या हो, जटिल से जटिल जगदम्बिकापाल दम नहीं लेते हैं। ऐसे हमारे गार्जियन माननीय जगदम्बिकापाल जी आपके बीच पधारे हुए हैं। हम भारतीय रेलवे मार्ग नाम सर्विस संघ की ओर से कोटि कोटि उनका अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं और हमारे दिल्ली की तरफ से फूलों से मंच छोटा है, हड़बड़ न करें। सभी मोबाइल डालेंगे प्लीज। सर आप आइए ना, तो ऊपर है सर आगे। मोबाइल से जितने भी लोग फोटो ले रहे हैं वो कृपया दूर जाके जूम करके ले सकते हैं। अंकल के पास समय का अभाव है, जल्दी से। बहुत बहुत धन्यवाद। और जो आदमी को जब एक रेल में खड़ा हो जाओ और शपथ लेते जाओ, एक रेल में खड़ा होकर लेते जाओ। एक एक करके आइए सर, एक एक करके आइए। भैया उधर से नीचे से भाई साहब ऐसे आएंगे, एक एक करके आओ सर। हो गया आपका एक मिनट आगे से जाओ, आगे से चलो। मनीष ठीक है सर, आगे मनीष। भैया जय जगन्नाथ। जगदम्बिकापाल जिंदाबाद, भाई साहब एक एक करके, भाई साहब एक एक करके आ जाओ। एक एक करके आइए भैया। जय जय अंकल। अब कृपया अपने अपने जगह पर बैठे, खाली कर दे। अब जाइए, अब देखो भाई, एक आए हैं
आप लोग इस तरह से करोगे तुमको बात कर और मेरे दोस्तों, मेरे लोग, मेरे भाई, ये बल पर ऐसा संगठन होना पड़ता। मेरे दोस्तों, मेरे लोग, मेरे भाई, हमारे राशन कुछ क्षण के लिए आए हैं, इसलिए हम सब अपने वक्तव्य से अनुरोध करेंगे कि आप लोग बाद में बोलेंगे। आपके बीच में हम चाहते हैं हमारे गार्जियन माननीय जगदम्बिका जी आवे और आप लोगों को संबोधित करेंगे। माननीय जगदम्बिका जिंदाबाद, माननीय जगदम्बिका जिंदाबाद, भारत के मजदूरों का नेता के तरीका पर, गरीबों के नेता के तरीका पर सिद्धार्थनगर के जनता जिंदाबाद, सिद्धार्थनगर के जनता जिंदाबाद, भारतीय रेलवे महानिगम सिविल संघ के हमारे राष्ट्रीय महामंत्री श्री अरुण पासवान जी, हमारे राष्ट्रीय प्रभारी मनोज पासवान जी, इस अवसर पर श्री पंचानंद जी, श्री मनोज कुमार झा जी, तुलसीवर जी, अभिषेक वर्मा जी, मनमोहन जी, श्री बालन जी, काशीनाथ जी, कालसेन जी, भानु जी, इस अवसर पर हमारे बीच में मनोज जी, रवि जी लखनऊ, रवि वर्मा तालुकदार, अभिजीत तालुकदार, तहसील भांगो, विनोद जी, काशीनाथ पांडे जी, इसमें जी, हमारे अखिल भारतीय मानव सिविल संघ के सभी सम्मानित राष्ट्रीय कार्यकारिणी के पदाधिकारीगण, सभी सम्मानित कार्यकारिणी के सदस्यगण, हिंदुस्तान के मुख्तलिफ राज्यों से आए हुए सभी प्रदेश के संयोजकगण, प्रदेश के सभी हमारे मालगांव के श्रमिकों का नेतृत्व करने वाले सभी सम्मानित पदाधिकारी, इस सभागार में बैठे हुए राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सभी अपेक्षित पदाधिकारी और कार्यकारिणी सदस्य, हमारे इस हाल में बैठी हुई इस कार्यकारिणी से जुड़ी हुई और मालगांव श्रमिक संघ के परिवार से जुड़ी हुई सभी पूजा के सम्मानिता हमारी बहनें, सभी भाइयों और दोस्तों, साथियों, पत्रकार बंधुओं, सबसे पहले इस भारत की राजधानी के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में जो देश के कन्याकुमारी से कश्मीर तक इस कोविड की वैश्विक चुनौती में जब पूरी दुनिया अपने घरों में सो रही थी, पूरी दुनिया में चलते हुए जहाज उस कोरोना की जो चाइना के वुहान मार्केट से या उसके फिश मार्केट से या उसकी प्रयोगशाला के रिसर्च से उस कोरोना का वायरस जो उस चाइना की सीमाओं को पार करता हुआ पूरी दुनिया को अपने आगोश में लिया और उसका कोई न उपाय था, न कोई मेडिसिन थी, न कोई ट्रीटमेंट था। केवल उस वायरस को रोकने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग या लॉकडाउन के सिवाय
कोई विकल्प नहीं था, पूरी दुनिया लॉकडाउन में गई। उड़ते हुए जहाज ग्राउंडेड हो गए, चलती हुई रेलगाड़ियों के पहिए ठप हो गए, सभी ट्रेनें गैराज में आ गई सड़कों से। ऐसी परिस्थितियों में भी देश के 135 करोड़ लोगों को पिछले 2 वर्षों में उस कठिन चुनौतियों में भी, उस लॉकडाउन में भी उनके घरों में उनको अन्न पहुंचाने का काम किया। पूरे देश के लोगों को देश के किसी एक हिस्से के गोदाम से न्यू जलपाईगुड़ी हो या चेन्नई हो, कोची हो या दुर्गापुर हो, आसनसोल हो या पनवेल हो, पुणे हो या लखनऊ, कानपुर हो, पटना हो, जयपुर हो, किसी भी राज्य के न केवल राजधानियों के, जिलों के उन गांवों तक अगर लोगों के घरों में खाद्यान्न पहुंचा, तो जिस समय लोग अपनी जान की हिफाजत के लिए अपने घरों में कैद थे, उस समय ये सामने बैठे हुए लोग हिंदुस्तान के लिए खाना पहुंचाने का काम कर रहे थे। ऐसे लोगों को इस राजधानी में आपका मैं स्वागत करता हूं। अपने भारतीय मालगोदाम श्रमिक संघ के लोगों का अभिनंदन करता हूं, आपका वंदन करता हूं कि उस समय पूरे देश में केवल मालगाड़ियां चल रही थी और मालगाड़ियों से चाहे खाद्यान्न हो, गन्ना हो, चीनी हो या जो भी आवश्यक वस्तुएं हो, वो देश के एक हिस्से से दूसरे हिस्से में जा सकती है। लेकिन फिर उस मालगोदाम के यार्ड में अगर गुड्स ट्रेन खड़ी हो गई तो उसकी लोडिंग अनलोडिंग का काम 135 करोड़ लोगों को 2 दिन का भोजन मैसर कराने का काम, जब तक उन रेलगाड़ियों से वो बोरे उतार के और उन ट्रकों पर रख करके उस गल्ले की दुकान तक या उस गाँव के घर तक पहुंचाने का काम प्रशासन या पीडीएस के माध्यम से नहीं होता, तो शायद दुनिया के और मुल्कों की तरह से यहाँ भी लोग सड़कों पे आ जाते। पड़ोस में श्रीलंका में आप देखिए कि राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री का लोगों ने घर कब्जा कर दिया। लोग अपने बच्चों को सुबह जगाते नहीं, दोपहर तक कहते हैं अपने बच्चों को श्रीलंका में सोने का काम करो, इसलिए कि उन्हें नाश्ता न देना पड़े। किसी तरह से दोपहर को रोटी, बिस्किट, किसी तरह से कोई चीज मिले तो अपने बच्चों के जीवन के लिए कि उनको ये नाश्ते का प्रबंध नहीं, खाने का नहीं, आज श्रीलंका में उनको सुनाने का काम हो रहा है। 500 रुपया लीटर पेट्रोल बिक रहा है। भारत उस संकट की घड़ी में उनके साथ है। तो दुनिया में एक मुल्क है, वो है भारत, जो 135 करोड़ लोगों को पिछले 2 वर्षों तक किसी को अन्न के अभाव में मौत के मुंह में नहीं जाने दिया। और वो काम अगर किसी ने किया, वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का उस समय का कि हम देश के किसी व्यक्ति को भूखा नहीं रहने देंगे। देश के व्यक्ति को प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के अंतर्गत 80 करोड़ लोगों को 5 किलो प्रति यूनिट खाद्यान्न सबके घरों में पहुंचाने का काम, गेहूं, चावल, नमक, दाल, उस प्रधानमंत्री के उस चुनौतियों में कोरोना के उस संकल्प को, नरेंद्र मोदी जी के संकल्प को किसी ने पूरा किया है तो भारतीय रेलवे मालगोदाम के श्रमिकों ने पूरा किया है। आप महिला के साथियों ने किया है। आपने जिस तरह से अपने जीवन को एक तरफ कोरोना की उस महामारी से जूझते हुए और दूसरी तरफ ऐसी विषम परिस्थितियों में अपनी जान की परवाह न करके दूसरों की जान को बचाने का काम किया है, इसके लिए भी मैं आप सबको पूरे देश की तरफ से आपका सम्मान करता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं। और मुझे लगता है कि अब उस कोविड की
पहली चुनौती, दूसरी चुनौती, तीसरी चुनौती खत्म हुई। उसके बाद शायद पहली बार हम मिल रहे हैं, क्योंकि हमारी हर साल रैली होती थी, साल की कॉन्फ्रेंस होती थी। कभी लखनऊ में हुआ जिसमें माननीय राजनाथ सिंह जी आए, कभी असम में हुआ, बंगाल में तो हमारे रेल राज्य मंत्री गुहारी जी गए थे। तो हम उन रैलियों में इकट्ठा होते थे, अपनी रणनीति, अपने लोगों की हितों की चिंता भाई अरुण पासवान करते थे। उनके अध्यक्ष की सारे लोग, पूरी टीम इस काम को करती थी। लेकिन 2 साल की इस वैश्विक चुनौती के कारण हम इकट्ठा नहीं हो पाए। आज 2 सालों के बाद हम इस देश की राजधानी के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में इकट्ठा हैं। केवल इकट्ठा नहीं है, आज कोई सम्मेलन नहीं है, आज कोई कार्यशाला नहीं है। आज देश की इस भारतीय रेलवे मालगोदाम श्रमिक संघ की कार्यकारिणी की बैठक है। और इस कार्यकारिणी की बैठक केवल कोई एक औपचारिकता नहीं है। मुझे अभी मनोरंजन जी ने बताया है कि आज इस कार्यकारिणी की बैठक में तय हुआ है कि 29 जुलाई से भाई अरुण पासवान जी पूरे देशव्यापी मालगोदाम के संघ और श्रमिकों के बीच में जाने का काम करेंगे। जबकि पिछले दिनों ये भी जीवन में जिस तरीके से बीमार हुए, बेटी बैठी है जिसने अपना किडनी दिया, वो भी सामने बैठी है और वो किडनी ट्रांसप्लांट हुआ और किडनी पिता को लगी है। अभी जब दोस्तों भाइयों जिस तरह की आवाज थी तो मुझे लगा कि ये पिता की किडनी तो हो नहीं सकती, ये तो किसी जवान बेटी की ही किडनी होगी। तो एक बार उस अपनी जवान बेटी के लिए जो अपनी पिता की जान बचाने के लिए अपनी किडनी दिया, हो और उसके बाद भी वो बेटी अपनी खुशी से अपने पिता की जिंदगी के लिए अपनी किडनी दे दे, ऐसी अभिनंदन करते हैं। और इस बेटी ने न केवल किडनी दे करके अपने पिता की जान बचाई है, बल्कि बेटी ने किडनी दिया तो जिस भारत के मजदूरों के लिए बिना खाए पिए बदपरहेजी करते हुए अपनी पूरी जवानी लगा दिया, जिसके कारण किडनी खराब हुई थी, उस मालगोदाम के श्रमिकों को भविष्य में नेतृत्व करने के लिए फिर से जिंदा करने का काम किया है। इसलिए हम ईश्वर को धन्यवाद देते हैं, ईश्वर को, प्रभु को हम धन्यवाद देते हैं और अपनी इस बेटी को कि शायद अगर आज जिस तरीके से गंगाराम में हम तो खुद गए थे देखने, एक सफलतम ऑपरेशन हुआ, वो किडनी जो ट्रांसप्लांट हुआ, उनकी किडनी बेटी की पिता को एक्सेप्ट हो गई। और एक्सेप्ट होने के बाद भी जिसका किडनी ट्रांसप्लांट होता है वो उसकी दिनचर्या बदल जाती है। हमारे साथ महेंद्र भाई हैं, हमारे सहयोगी भाई हैं, लखनऊ से आए हैं। किडनी ट्रांसप्लांट होने के बाद वो एक सामान्य व्यक्ति नहीं रहता, वो केवल अपने जीवन को चलाता है। और आज फिर से किडनी ट्रांसप्लांट हो गई, उस सामान्य जीवन में कि किसी तरह से परहेज कर करके कोई हम स्ट्रेन न करें, कोई बदपरहेजी न हो जाए, कहीं जीवन पर न बन जाए। किडनी ट्रांसप्लांट के बाद मरीज बहुत मुश्किल से पब्लिक में आता है। अगर किडनी ट्रांसप्लांट हो गई, उनकी तबीयत ठीक हो गई, तो जो जीवन फिर भगवान ने दिया वो जीवन फिर आपके लिए देने का काम करने जा रहे हैं, देश के मजदूरों को देने का काम करने जा रहे हैं। ये बात मैं इसलिए कहता हूं
कि मैं यहाँ कोई कार्यक्रम में गुलदस्ता लेने नहीं आता। आज मेरी कमेटी की पार्लियामेंट की मीटिंग थी, अभी एक मीटिंग और है। मैं यकीन करिए कि इस भारतीय मालगोदाम श्रमिक संघ के साथ इसलिए जुड़ा हूँ कि रेलवे स्टेशन पे जो कुली है उसका भी अगर 40 किलो वजन उठाएगा तो स्टेशन पे 7 रुपया 80 रुपया लिखा रहेगा स्टेशन के हिसाब से, मजदूरी मीटर के हिसाब से। और यहाँ हम देश के मालगोदाम में 135 करोड़ लोगों को, चाहे चीनी हो, चाहे सीमेंट हो, लोहा हो, गेहूं हो, चावल हो, दाल हो या कुछ भी, उसको उतारने का कोई पीसमील रेट नहीं है। एक बोरी उतारने में 10-20 रुपया भी नहीं है। दिन भर रात दिन मजदूरी करता है तो शायद 200-300 की मजदूरी करता है। एक मनरेगा के मजदूर को भी नहीं मिलता, उससे ज्यादा मिलता है। और कोई श्रमिक जो पूरे देश के मालगोदाम में काम करता है वो ज्यादा से ज्यादा 15-20 साल काम कर सकता है। 20 साल के बाद उसकी कमर अपनी टेढ़ी हो जाएगी। तो एक तो इस काम में जो लगा हुआ उसकी जिंदगी आधी हो जाती है, और दूसरी तरफ उसके बावजूद अपने परिवार के लिए, देश के लिए जो सेवा करने का काम कर रहा है, अपनी जिंदगी को दांव पे लगाता है। तो उस दर्द को मैं बहुत करीब से अपने मालगोदाम में देखा है। उस दर्द के नाते जगदम्बिका पाल आपसे जुड़े हैं, और उस दर्द के नाते मैं हमेशा भारत के श्रम मंत्री श्री भूपेंद्र यादव जी हैं, उनसे भी मैं 2 बार डेलीगेशन को मिला चुका। अभी 10 दिन पहले मैं भारत के माननीय रेल मंत्री श्री वैष्णव जी से भी मिला चुका। और आप कल्पना भी नहीं कर सकते होंगे कि किस तरीके से मैं पूरे भारतीय रेलवे मालगोदाम श्रमिक संघ की वकालत करता हूँ, किस तरह से पैरवी करता हूँ। वो पैरवी केवल वही कर सकता है जो खुद एक मजदूर हो, वो मजदूर के दर्द को समझ सकता है। जाके पांव फटे न दिवाई, वो क्या जाने पीठ पड़ा। जिसके पांव में दिवाई फटी होती है, जिसके पांव आपने गांव में देखे होंगे, तो उसी को दिवाई फटने का दर्द मालूम होता है। कहीं कोई ठोकर लग गई, कहीं कोई चीज लग गई, खून निकल गया। तो आज मैं आप लोगों के साथ जिस तरह से जुड़ा हूं, तो केवल जीवन का एक मकसद है कि देश की आप सबसे महत्वपूर्ण मुख्यधारा में आज भारतीय रेल की पैसेंजर ट्रेन से आमदनी नहीं है। पैसेंजर ट्रेन चलाने में तो घाटा भी होता है। आज भारतीय रेलवे को जो भी आय होती है वो गुड्स ट्रेन से होती है, मालगोदाम से। और गुड्स ट्रेन का आज भारतीय रेलवे की आमदनी में मैं बहुत आत्मविश्वास के साथ कह सकता हूँ, गर्व के साथ कह सकता हूँ कि आज देश में आदरणीय नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में, माननीय रेल मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव के नेतृत्व में भारतीय रेल को लाभप्रद बनाने के लिए, भारतीय रेल को मुनाफा के लिए अगर कोई मेहनत करके रात दिन 24 घंटे के अंदर पूरी रेल को, एक पूरी रेलगाड़ी को यार्ड में मालगोदाम के खाली करने की मैनुअल अगर ताकत है तो दुनिया के केवल भारत के मजदूरों में ताकत है। भारतीय रेलवे